Dear students, in previous lectures, we have discussed classification of counter, asynchronous counter. In asynchronous counter, we have discussed asynchronous up counter, asynchronous down counter, asynchronous up down counter. Today, we will discuss mod n counter. Before starting mod n counter, let us discuss few terms related to counter. First, number of states of a counter. For an n bit counter, total number of states will be two to the power n. For example, if we have a 3-bit counter, it may be up counter or down counter. Total number of state will be 2 to the power 3, that is 8. It means it will start counting from 0 to 8, 0 to 7. Including 0, it will be total 8 number of states. Next is maximum count of n bit counter. So maximum count of n bit counter is 2 to the power n minus 1. That is total number of states minus 1 is maximum count of any counter. For example, if we have a 3-bit counter, for a 3-bit counter, a maximum count of that counter will be 2 to the power 3 minus 1, that is equals to 7. It means for a 3-bit counter will count a maximum count of 7. It means it will count from 0, then it will go to 1, then 2, 3, 4, 5, 6, and it will count maximum value of 7, after which it start repeating itself. Next is modulus of counter. So modulus of the counter is the number of different states before the sequence repeats. It means, for example, let us discuss with example. If we have a 2-bit counter, 2-bit counter can also called a mod 4 counter. इसी तरह से अगर हम 3-bit counter की भी बात करें, तो that is called 2 to the power 3 is 8. So, 3-bit counter को we can call mod 8 counter. Similarly, 4-bit up or down counter is called mod 16 counter. It means we are counting it in terms of 2 to the power n. But we can also design a counter with mod number less than 2 to the power n, where n is number of flip-flop or number of bits. For a number of flip-flop required for mod n counter can be determined by the following equation, that is 2 to the power n minus 1 less than n n can vary from 2 to the power n minus 1 to 2 to the power n, where n is minimum number of flip-flop required. For example, let us take a mod 5 counter. मैंने बताया आपको कि 2-bit के लिए हम mod 4 को बोल सकते हैं, 3-bit counter को हम बोल सकते हैं mod 8 counter, similarly 4-bit को हम बोल सकते हैं mod 6 counter. उसी तरह से अगर हमें mod 5 बोला है, mod 5 जो है, 5 2 की पार में कोई नंबर नहीं मिलता है हमें, but 5 एक ऐसा नंबर है जो कुछ less than 2 to the power n की वैल्यू हमें दे रहा है. हम इसे कैसे डिज़ाइन कर सकते हैं? वी कैन डिज़ाइन इट यूजिंग अ 3-bit काउंटर. हम इसे 2-bit काउंटर 2-bit से डिज़ाइन नहीं कर सकते. हम सिर्फ 2 फ्लिप फ्लॉप का यूज़ करके मॉड 5 डिज़ाइन नहीं कर सकते, क्योंकि 2-bit काउंटर की हेल्प से वी कैन काउंट अ मैक्सिमम काउंट ऑफ 3, 0, 1, 2, 3. तो मैक्सिमम 4 स्टेट्स उसमें रहेंगी. जबकि अगर हम mod 5 काउंटर की बात कर रहे हैं, तो mod 5 काउंटर में हमारी नंबर ऑफ स्टेट्स होंगी 5, विच विल स्टार्ट फ्रॉम 0, देन 1, 2, 3, 4.
इस तरह से टोटल नंबर ऑफ स्टेट्स हमारे पास होंगी 5। तो मॉड 5 काउंटर में नंबर ऑफ स्टेट्स हमारी 5 हैं। इसके लिए हमें जब भी कोई मॉड काउंटर डिज़ाइन करने को आएगा, हम स्टार्ट करेंगे स्टेट डायग्राम से। तो मॉड 5 है इसलिए यहाँ पे हम स्टेट डायग्राम देख सकते हैं। इट इज़ स्टार्टिंग फ्रॉम 000 टू 001 टू 010 देन 011 देन इट इज़ गोइंग टूवर्ड्स 100। आफ्टर दैट इट विल स्टार्ट रिपीटिंग फ्रॉम 000। नाउ फॉर एनी मॉड एन काउंटर वी हैव टू डिज़ाइन अ रीसेट लॉजिक। हेयर रीसेट लॉजिक हम डिज़ाइन कर रहे हैं। इसके पहले मैं आपको एक ये चीज़ बताना चाहूँगी कि फ्लिप फ्लॉप में हमने डिस्कस किया था प्रीसेट एंड क्लियर सिग्नल को। यहाँ पे एक टी फ्लिप फ्लॉप मैंने लिया हुआ है। किसी भी फ्लिप फ्लॉप में हम एक प्रीसेट और क्लियर इनपुट ले सकते हैं। दीज आर एक्टिव लो सिग्नल्स। जब ये एक्टिव लो होंगे तो दो तरह के सिग्नल होते हैं, एक प्रीसेट एक क्लियर। प्रीसेट अगर एक्टिव लो है तो फ्लिप फ्लॉप विल बी सेट, और अगर क्लियर एक्टिव लो है तो फ्लिप फ्लॉप विल बी क्लियर और रीसेट, मीन्स क्यू की वैल्यू 0 हो जाएगी। सो, इसी लॉजिक को हम यहाँ पे यूज़ करने वाले हैं जब भी हम मॉड 5 काउंटर डिज़ाइन करेंगे। इन सारे फ्लिप फ्लॉप्स को हम एक रीसेट लॉजिक अप्लाई कर देंगे। हाँ, तो हम यहाँ पे रीसेट लॉजिक डिज़ाइन करने के लिए उसकी सबसे पहले ट्रुथ टेबल बनाएंगे। यहाँ पे हमने टोटल नंबर ऑफ स्टेट्स लिख ली जो कि हम एक 3-bit काउंटर में बना सकते हैं। इन 3-bit काउंटर वी हैव टोटल नंबर ऑफ स्टेट्स 8, 0 to 7, बट वी हैव इन मॉड 5 काउंटर हमारी जो इसेंशियल स्टेट्स हैं वो हैं 000 से लेके 100 तक, ठीक है। तो ये हमारी कहलाएंगी वैलिड स्टेट। आफ्टर दिस 101, 110 एंड 111, दिस 3 आर इनवैलिड स्टेट्स। सो इसलिए हमने जो हमारा रीसेट लॉजिक का आउटपुट लिया है तो स्टार्टिंग की 5 स्टेट्स में हमने उसके आउटपुट को 1 लिया हुआ है और रिमेनिंग 3 में हमने इसको 0 किया हुआ है। आउटपुट y इज 0 इन रिमेनिंग 3 स्टेट्स। तो होगा क्या, जब भी 100 के बाद वाली कोई स्टेट ऑकर होती है तो आउटपुट जो होगा फ्लिप फ्लॉप का क्यू की जो भी वैल्यू होगी वो कहाँ पे सेट हो जाएगी, कहाँ रीसेट हो जाएगी, 000 पे। तो क्यू सी क्यू बी क्यू ए अगेन क्या हो जाएगा, 000। तो 100 के बाद जो भी स्टेट ऑकर होगी फ्लिप फ्लॉप विल जो भी काउंटर है वो काउंट करना स्टार्ट कर देगा फ्रॉम 000। अब हमने इस ट्रुथ टेबल की हेल्प से के मैप डिज़ाइन किया फॉर रीसेट लॉजिक वाई। तो हम इस ट्रुथ टेबल की हेल्प से हम हमारा के मैप डिज़ाइन कर रहे हैं। यहाँ पे हमारा जो भी वाई लॉजिक वाई था रीसेट लॉजिक की वैल्यू 1 जहाँ जहाँ भी थी उसके करस्पॉन्डिंग हमने हमारी मिनटर्म नोट करके हम के मैप में मैप कर लेंगे। तो यहाँ पे हमने इस तरह से 1 को मैप कर लिया है और के मैप को हम जब सॉल्व करेंगे तो हमारा एक्सप्रेशन फॉर वाई इज़ क्यू सी बार प्लस क्यू बी बार डॉट क्यू ए बार। इस एक्सप्रेशन को हमें अप्लाई करना है क्लियर सिग्नल में। हमें यहाँ पे प्रीसेट का यूज़ नहीं करना है इसलिए हमने प्रीसेट को और सारे टी फ्लिप फ्लॉप के जो भी टी इनपुट हैं उन सबको लॉजिक 1 से कनेक्ट कर दिया है और जो क्लियर सिग्नल है उसमें हमने वाई अप्लाई किया है क्योंकि वाई जब भी 0 होगा मींस क्लियर इनपुट हर फ्लिप फ्लॉप का जैसे ही 0 आएगा, वाई की वैल्यू 0 आएगी, ये सारे फ्लिप फ्लॉप क्लियर हो जाएंगे 000 पे। तो 101 या 110 या 111 वाली कोई स्टेट टॉकर होती है तो y की वैल्यू 0 हो जाएगी और काउंटर फिर से क्या स्टार्ट करना, काउंट करना स्टार्ट करेगा 000। तो इसलिए मॉड 5 काउंटर 000 से 100 तक ही काउंट करेगा, उसके बाद ये वापस से हर बार 000 पे स्टार्ट हो जाएगा। सो, ये जो हमने y इक्वल्स टू क्यू सी बार प्लस क्यू बी बार क्यू ए बार डिज़ाइन एक्सप्रेशन फाइंड आउट किया था इसको हमने इस एंड और की हेल्प से डिज़ाइन करके हर एक क्लियर इनपुट में अप्लाई कर दिया है सारे फ्लिप फ्लॉप्स में। तो
इस तरह से हम एक मॉड 5 काउंटर डिज़ाइन कर सकते हैं।